सर्दी और फ्लू से बचने के लिए और अपनी इम्यूनिटी को बेहतर करने के लिए सबसे अच्छा और आसान तरीका है अदरक का इस्तेमाल करना। आप इसे जूस के फॉर्म में ले सकते हैं या फिर आप इसे चाय में डालकर ले सकते हैं, फिर अदरक का पानी भी पी सकते हैं। आप चाहे तो अदरक को हल्दी वाले पानी में जूस बनाकर ले सकते हैं। इसके अलावा सर्दियों में लहसुन को ज्यादा खाएं, क्योंकि लहसुन में एंटी बैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेशन गुण पाए जाते हैं, जो कि वायरल इन्फेक्शन को कम करता है। बाजार में मिलने वाले घटिया साइरप और दवाइयों से कई ज्यादा गुना बेहतर है। ऐसी ही और वीडियो के लिए हमें लाइक सब्सक्राइब करें।